हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर शैलेंद्र शर्मा। आपने मेरा कास यानी खांसी से रिलेटेड वीडियो देखा होगा जिसमें मैंने बताया है कितने प्रकार की कास आयुर्वेद में वर्णित है और हम कैसे अपनी खांसी के बारे में डायग्नोस कर सकते हैं। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप वीडियो को देख सकते हैं, मेरे यूट्यूब चैनल पर उपलब्ध है। और यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारे हेल्थ रिलेटेड वीडियो मिल सकें। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने उस वीडियो में कहा था कि मैं नेक्स्ट वीडियो में पार्ट 2 में ट्रीटमेंट पर बात करूंगा, तो इसमें वातज काश के ट्रीटमेंट के बारे में हम बात करते हैं। देखो, वात दोष है उसके लक्षण होता है रूक्ष होना, ड्राइनेस, और शीत यानी ठंडापन, और लाइटनेस। ये इसके मुख्य लक्षणों में पाए जाते हैं जिनकी वजह से ये दूषित होता है। तो इसके लिए मैं एक ऐसा फंडा बताऊंगा कि जब भी आप खाना खाएं, खाने के बाद आप गाय का घी, शहद और पान के पत्तों का रस और अदरक का रस मिलाकर इसको खाना खाने के बाद आपको चाटना है। ध्यान करें इस फॉर्मूले को। नेक्स्ट, आप वातज काश में क्या कर सकते हैं, आप खाने में थोड़ा घी मिलाकर ज़रूर लें। साथ में ड्राइनेस जो गले में आती है जिसकी वजह से सुइयाँ चुभती हैं और बार बार काश का वेग आता है, तो आप इसमें मुलेठी की लकड़ी को पानी में डालकर उसका काढ़ा बनाएं और 1 गिलास पानी में डालें और उसको आधा गिलास जब रह जाए तो उसको सुबह शाम आप पिएं। सबसे बेस्ट इसमें मैं एक ड्रग का नाम बताऊंगा जो आप नोट कर सकते हैं, त्रिभुवन कीर्ति रस। त्रिभुवन कीर्ति रस की 2 गोली सुबह 2 गोली शाम को आपको वासा के स्वरस के साथ, यानी कि वासा सिरप भी आता है, उसके साथ आपको लेनी है। साथ में आपको कंटकारी अवलेह मार्केट में उपलब्ध है जो खांसी के लिए, बहुत पुरानी खांसी हो या किसी प्रकार की खांसी हो, उसमें बहुत अच्छा वर्क करता है। तो कंटकारी अवलेह को आपको 2 चम्मच सुबह 2 चम्मच शाम को, यदि एसिडिटी की प्रॉब्लम किसी को रहती है तो 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच दोपहर में, 1 चम्मच शाम को। इससे आधा घंटे पहले कोई खाना नहीं खाना है और ना ही आधे घंटे बाद तक कुछ भी लेना है। इसके बाद सिर्फ आप गुनगुना पानी या चाय का सेवन, वो भी अदरक की चाय का सेवन कर सकते हैं। अब कफज खास के लिए हम आते हैं। कफज कास में होता क्या है कि यहाँ कफ का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होता है। तो कफज कास में हम सबसे पहले देख सकते हैं, इसमें हम मुलेठी के काढ़े का उपयोग कर सकते हैं। और यहाँ पर चित्रक हरित की अवलेह, ध्यान करें, चित्रक हरित की अवलेह और साथ में ग्लोए। चित्रक हरित की अवलेह का 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम को आपको लेना है अदरक के स्वरस से यानी उसके रस से। और आपको इसके साथ ग्लोए चूर्ण भी सुबह शाम लेना है, क्योंकि जब भी इम्यूनिटी पावर कमज़ोर होती है तो इम्यूनिटी पावर के लिए हमारे यहाँ कफ को रिस्पॉन्सिबल बोला गया है। जब कफ दूषित हो जाता है तो इम्यूनिटी पावर कमज़ोर हो जाती है, तो आप इसका उपयोग कर सकते हैं। साथ में मैंने कुछ कास से रिलेटेड मेडिसिन्स जो हर कास में चलती हैं वो मैं इससे नेक्स्ट पहले वाले वीडियो में डाल चुका हूँ, वो आप देख सकते हैं। नेक्स्ट आती है पित्तज कास। देखो, पित्तज कास में 2 प्रकार के प्रोसीजर मोस्टली करवाए जाते हैं अगर पित्त के साथ कफ का इन्वॉल्वमेंट है तो। एक बमन यानी वोमिटिंग, दूसरा ब्रेचन यानी कि परगेशन। बमन के लिए आपको मुलेठी और मैनफल और गंभारी, ये 3 चीज़ें लेनी हैं और इसका काढ़ा बनाना है 1 गिलास के समथिंग, और उसको पी जाना है सुबह मॉर्निंग में। और उसके बाद आपको उल्टी होंगी तो उस उल्टी को होने दें। घी से भी आप वमन कर्म करा सकते हैं, क्योंकि घी पित्त को हरने का यानी पित्त का नाश करने का बहुत अच्छा काम करता है। इस प्रकार हम पित्तज कास से छुटकारा पा सकते हैं। पित्तज कास में एक फंडा और बताता हूँ कि पिपली चूर्ण, सौंठ चूर्ण, गुड़ और उसमें थोड़ा सा शहद और तिली का तेल, इस पेस्ट को मिलाकर आप इसको चाटें तो इससे पित्तज कास में बहुत शानदार रिजल्ट मिलता है। और नेक्स्ट आपको एक और फंडा पित्तज कास और वातज कास, ये दोनों में चलेगा। ग्लोए और कंटकारी स्वरस और घी, इन तीनों को मिलाकर पका लें और पकाने के बाद इसका सेवन सुबह शाम 1-1 चम्मच की मात्रा में खाना खाने से पहले, खाना खाने के पूर्व आपको इसका सेवन करना है। नेक्स्ट, कफज कास के लिए
हम बोल ही चुके हैं। अब इसके बाद आपको देखना है कफज कास में कफ सूखा है तो आपको स्निग्ध चिकित्सा के आप बिदार्यादि घृत, बिडंगादि घृत या पुनर्नवादि घृत का उपयोग कर सकते हैं और कंटकारी घृत का भी उपयोग कर सकते हैं। 1-1 चम्मच खाना खाने के पूर्व सुबह शाम आपको लेना है। और कफ यदि है तो रुक्ष चिकित्सा करनी है, यानी इसमें कंटकारी पाउडर, ग्लोए पाउडर, बासा पाउडर को मिलाकर के शहद के साथ चाटना है। आप कहेंगे शहद स्निग्ध होता है, नहीं, शहद का नेचर रुक्षता प्रदान करने का होता है। इस प्रकार आप तीनों कास से छुटकारा पा सकते हैं। और क्षय कास है और क्षतज कास है, ये थोड़े हाईली डिसीजेज़ में मानी जाती हैं। इनमें कई डिसीजेज़ के सिम्टम्स इंक्लूड हो जाते हैं, तो कोशिश करें कि इन डिसीज़ के लिए किसी बेस्ट आयुर्वेद चिकित्सक के पास जाके अपना ट्रीटमेंट ज़रूर कराएं। दोस्तों, मैं ये विश्वास दिलाता हूँ आयुर्वेद में दम है, आयुर्वेद से श्रेष्ठ विज्ञान कोई है ही नहीं। लेकिन मैं किसी की निंदा नहीं करता कि कोई विज्ञान किसी से बुरा है, लेकिन आयुर्वेद पे विश्वास करें, इसे अपनाएं, यह अमृत के समान आपके लिए फ़ायदा करेगा। जो ये झूठी भ्रांतियाँ फैलाई हुई हैं कि आयुर्वेद धीमे कार्य करता है, ये गलत है। आयुर्वेद जल्दी कार्य करता है। तो दोस्तों, आपको इस वीडियो से फ़ायदा ज़रूर हो और किसी प्रकार की कोई भी आपको आवश्यकता हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। हम आपके लिए हमेशा उपलब्ध हैं। थैंक यू दोस्तों, बाय बाय।